حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين صدق الله الذي تم هرگز نیکی میں کمال حاصل نہیں کر سکتے جب تک اپنی پیاری چیز اللہ کے راہ میں نہ دو اور جو چیز بھی تم خرچ کرو گے اللہ اس کو خوب جانتا ہے۔ سب کھانے کی چیزیں بنی اسرائیل کے لیے حلال تھیں مگر وہی چیزیں جو یعقوب علیہ السلام نے اسرائیل نے ان کا لقب اپنے آپ پر تورات کے نازل ہونے سے پہلے حرام قرار دیا تھا، انہوں نے اپنے آپ کو حرام کر لیا تھا۔ آپ کہیے تورات لے کر آؤ اور ہمارے سامنے پڑھ کر سناؤ، اگر تم سچے ہو پھر جو کوئی اللہ پر جھوٹ باندھے اس کے بعد تو وہی لوگ ظالم ہیں۔ آپ کہہ دیجئے تو اللہ نے بالکل سچی بات ارشاد فرمائی کہ تم ابراہیم علیہ السلام کے طریقے پر چلو جو حنیف ہو کر یکسو ہو کر اللہ کی بندگی کرنے والے تھے اور شرک کرنے والوں میں سے نہیں۔ بے شک سب سے پہلا گھر جو مقرر کیا گیا لوگوں کے واسطے یہی ہے جو مکہ میں ہے، برکت والا ہے، سارے جہاں والوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے۔ تو کل یہ آیت آئی تھی لن تنالوا البر، نیکی کو تم، نیکی ایک جامع صفت ہے، تمام صفات اس کے اندر جمع ہیں، صحیح عقیدہ، صحیح عمل، صحیح اخلاق، تو اس کو تم حاصل نہیں، یہاں تک کہ تم اپنی پیاری چیز اللہ کی راہ میں قربان نہ دو، اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو۔ تو صحابہ کرام نے جب ہونے کے بعد جو کس طرح سے اپنا عمل پیش کیا، تو کوئی آیت نازل ہوتی تو وہ سوچتے نہیں بیٹھتے تھے عمل کرنا کہ نہیں، تردد تعامل کر لیتے بیٹھے کیا کرنا کرنا کہ نہیں کرنا، فوراً ہی عمل کرتے تھے۔ تو وہ سارے صحابہ کرام جو اللہ کے رسول کے لیے پہلی چیز ملی تھی، اس کو اللہ کرام کر رکھی، اللہ کے لیے پہلی چیز سے اللہ کے رکھتے تھے۔ تو کل جو ہے چند مسائل اس کی بیان کیے تھے انہوں، محبوب چیز اس کا نام نہیں کیونکہ بڑی چیز ہو، جو بھی پیاری ہے وہ کرنا ہے، اخلاص سے جو بھی چیز دی جائے وہ اچھی ہوتی ہے۔ چوتھا تین مسائل انہوں نے لکھے ہیں، مما یعنی جو کچھ تم خرچ کرو گے اس کو اللہ جاننے والا ہے، تو اس کے اندر ساری چیزیں شامل ہیں، زکوٰۃ جو فرض ہے، عشر جو فرض ہے وہ بھی شامل ہے، اور جو نفل صدقہ سب شامل ہیں۔ تب چوتھا مسئلہ یہاں یہ لکھا ہے کہ اب ان کے پاس خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے، تو وہ جو صحابہ نادار صاحب کا نام کیا کے بولے، سب صحابہ نوٹ لیے ہمارے حصے میں کیا آیا، وہ لوگ اللہ کے صدقہ کرتے ہیں، خیرات کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، سب نے کیا، ان کے پاس پیسہ ہے، انہیں سب کر رہے ہیں، ہم تو نادار رہے ہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اچھا تم کو بتاؤں، تم ہر نماز کی بات جو ہے تو مختلف چیزیں بدلا کے بتائیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ کو پڑھ لیا کرو، تم کو سب تو وہ سب پڑھنا شروع کر دیں جو نادر صاحب ہے، مختلف لوگوں مختلف چیزیں بتایا اللہ، یہ پڑھنے سے تم کو اتنا ثواب ملے گا، بے انتہا ثواب ملے گا، بتائے اب ان کو مانا انہوں پڑھ لے گا، ان کو مانا انہوں بھی کر رہے ہوں گے، یہ اللہ کا فضل دیتا ہے، اللہ کے فضل پر کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا، ان کو ثواب ملتا ہے۔ تو جو ہے جس کے پاس خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے تو وہ غمگین ہونے کی بات نہیں ہے، اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ ثواب دیتے، صرف پیسہ خرچ کرنا نہیں ہے، جو چیز بھی تو جو کچھ انسان کے پاس ہے، وقت ہے، صلاحیتیں ہیں، کچھ اپنا جسم کی طاقت وہ لگا، وہ بھی اللہ کے نام خرچ کرنا ہے۔ یہ خیر عظیم کسی اور ذریعے سے، عبادت سے، ذکر اللہ سے، تلاوت سے، نافل سے کر سکتا،
कुर्बा की मदद किया सकती है। प्यारी चीज़ से क्या मुराद है, महबूब माल के महबूब बनने से क्या मुराद है, कुरान की दूसरी ऐसे मालूम है कि महबूब बनने के बदले वो चीज़ इसकी काम आ रही थी, इसकी ज़रूरत थी, इसे काम आ रही थी, नहीं दिया रहा अल्लाह। तो यतीम उत्तम अला हुब्बिही, अल्लाह के मकबूल बंदे जो हाजतमंदों को खाना बावजूद इसके खाने की इनको भी ज़रूरत है, ये चीज़ इनकी ज़रूरत है लेकिन अपनी ज़रूरत को रोककर दे रहे हैं। वह यूसरन अला अनफुसिहिम वलव काना बिहिम ख़सासा, अल्लाह के मकबूल बंदे वो हैं जो अपनी ज़रूरत को रोक कर दूसरों पर खर्च कर देते। तो बेशुमार सहाबा कराम के ऐसे वाक़ थे, एक सहाबी जो है उनका वाक़ हुई है ना, कौन ले जाते हैं इनको, मैं ले आता हूँ, कौन भी आते थे मेहमान आते लेकर गए, क्या बोले जी, बोले क्या करना आज हमारा सच है उनके वास्ते नहीं है, तो अच्छा ऐसा करो तुम खाना खाते चिराग बुझा दो। तो मेहमान तो खाते रहे, हाथ सिर्फ हाथ खाते रहे। तो फिर जो अल्लाह के उसको जब वही किधर से मालूम हुआ, तो अल्लाह के बोलते तुम्हारा अल्लाह ताला तुम्हारे इससे बहुत खुश हो कि हंसा अल्लाह ताला, अल्लाह का हंसना वगैरह अल्फाज इस्तेमाल किए गए, तो अल्लाह ताला खुश हो बहुत तुम्हारे देखकर, मतलब तुमने मेहमान से जो सलूक किया उससे अल्लाह ताला बहुत खुश हो गया। तो यहाँ तक सारा तरफ करते थे। अब छठा मसला, जो फालतू सामान हाजिर जाए चीज़ें उसको भी, अरे हमारे काम में दूसरे काम आ सकता ना। छठा मसला कि आयत में बताया कि खैर कामिल और बिर लफ्ज़ है ना, सवाब अजीम और आदमी नेक लोगों की अबरार की इसमें शामिल होना है, तो अपनी महबूब चीज़ का खर्च करे। इससे ये लाजिम नहीं आता कि ज़रूरत ज़्यादा चीज़ें खर्च नहीं करना, ऐसा नहीं है। अब तुम्हारी ज़रूरत नहीं है, ज़रूरत ज़्यादा चीज़ है खर्च करोगे, मगर इसी के कुछ काम आए, दूसरों के काम आए। बल्कि आयत में जो इरशाद फरमाएंगे वमा तुनफिकु मिन शैइन, तुम जो भी खर्च करोगे अल्लाह ताला इसको जानने वाला है। आयत के जुमले का मफहूम है, अगरचे खैर कामिल ना हो लेकिन मुतलक साफ से वो भी खाली नहीं, जो चीज़ें तुम्हारे पास फालतू पड़ी हैं, बेकार हैं, यूजेबल हैं, तुम ना नहीं आ रही, तो वो भी दे सकते हैं। जायद है, फालतू है, वो चीज़ खर्च करो, दूसरों के काम आ जाएगी, दूसरों के काम आ सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। अपनी ज़रूरत से जायद चीज़ें, बचा हुआ खाना है, पुराने कपड़े हैं, बर्तन हैं, इस्तेमाल की चीज़ें हैं, अगर उनको देता है तो गुनाह नहीं होगा, सवाब ज़रूर मिलेगा उसका सवाब। तो कुछ लोगों से मिले बैठेंगे जो प्यारी चीज़ बाकी नहीं देना क्या, नहीं देना नहीं, इसकी ज़रूरत क्या है, उसकी ज़रूरत उसकी भी, हमारे उसकी ज़रूरत क्या वो भी देख के देना है, उसकी ज़रूरत उसको हो सकती है। आयत क्या बता, आदमी जो भी खर्च करता है इसकी असल हकीकत अल्लाह पर रोशन है, ये अल्लाह को राज़ी करने के लिए खर्च कर रहा है कि दिखाने कर रहा है कि नामूरी के लिए कर रहा है। जब जंग तबूक को अल्लाह के रसूल जो है सब लोग खराब अल्लाह के नाम में खर्च करने का हुक्म दीजिए, तो सहाबा कराम बड़बड़ के ला रहे थे, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास बहुत सामान था, बहुत माल था, और अब्बर से आधा आधा करके बोले आज मेरे से कौन बढ़ सकता है, ऐसा अंदाज़ा उनका था, आज मेरे से कौन बढ़ सकता है, अरे उमर क्या लाए हो, अल्लाह फिर बिल्कुल आधा आधा जो मेरे पास था उसका अल्लाह अल्लाह तुम्हारे माल बढ़ कर दे, आज मेरे से कोई बढ़ सकता नहीं, अबूबकर सिद्दीक पूरा लगा पड़ेगा। तो वो क्या छोड़ा है तुम्हें अपने घर वालों के लिए, कुछ भी नहीं छोड़ा, अल्लाह अल्लाह को तोड़ कराए, तो देखो मैं अबूबकर से कभी बढ़ सकता नहीं। सब माल ढेर था, एक साहबी रात भर जो है एक यहूदी के बाग में जो है पानी सेज के जो है उन्हें एक टोकरा खजूरें दिया है, वो लेकर आया, अल्लाह के लोग खजूरें लेकर सब डाल दिए। तो हर एक अपनी सलाहियत अपनी कैपेसिटी लिहाज कर करते थे। तो असल चीज़ इखलास है, इखलास के साथ अल्लाह के राह में खर्च कर रहा है, नहीं अल्लाह वो देखने वाला है, या रिया शोहरत के लिए, बस किसी का ज़बानी दावा इसके लिए काफ़ी नहीं, बल्कि अल्लाह अलीम व खबीर है जो दिल के राजों को जानने वाला है। तब आगे जो है खर्च करने का जो जिक्र चला था, कुल्लु तामी खाना, तमाम चीज़ें खाने की बनी इसराइल पर यानी यहूद पर हलाल थी, सिवाय याकूब अलैहिस्सलाम इल्ला मा हर्रम अला नफ्सी, तो उन्होंने नज़र मानी थी कि उनको जो है तफसीर में आता है कि उनको इरकुन निसा जरूरत निकलती, सायटिका, सायटिका का मर्ज़ था, उन्होंने अल्लाह मेरा मर्ज गया तो मैं जो मेरी प्यारी चीज़ क्या है खाने की, मेरी प्यारी चीज़ गोश्त है, ऊँट का गोश्त और दूध, मैं छोड़ दूँगा, तो ऐसा उनकी शरीर में था, हमारे पास ऐसा नहीं।
कोई हलाल चीज़ को हराम नहीं करा देना चाहिए। मालूम ये कसम को जी मैं नहीं खाना, कसम तोड़ो। अल्लाह के रसूल भी कसम खाए थे, मालूम शायद नहीं पीऊँगा आज सूरह तहरीम। या नबी या यू नबी लिमा तुहरी माह लल्लाह का, नबी तू उसी को हराम, अल्लाह ने तेरे हलाल करार दिया है तो अल्लाह ने फर्ज तुम खबर कसम को तोड़ो, तो कसम को थोड़ी कफा देना पड़ा अल्लाह के रसूल। मालूम है अल्लाह के रसूल को हम तो खाएंगे तो कोई हलाल चीज़ को अपने ऊपर हराम मत ठहराओ। अगर तुमने ठहरा है कसम, कसम से मैंने खाता, कसम कहीं जिन्होंने हुआ नहीं करने, अरे ये सब कसमें नहीं चलेंगे, कसम को कफा देना पड़ेगा तुमको, तोड़ के जो है उसको इस्तेमाल करो। अब कोई आदमी उसको पसंद नहीं या जो है उसके उसके मुझे रहे तो छोड़ तो और बात है। अब कोई आदमी एलर्जी है उसके लिए वो नहीं खा रहा तो अलग और बात है। तो जो है ऐसा उन्होंने किया था, उनकी शरीयत में जायज़ था, तो तमाम यहूदी ने समझ लिया कि इसे हराम समझ लिया उन्होंने। ठीक है कैसे नबी इन्होंने जो है दूध उसका ऊँट का दूध पीते हैं, उनका गोश्त खाते हैं, बोले देखो तौरात लेकर पढ़ो, सुनाओ कहाँ है तौरात में हराम कैसे बताओ। कुल फातु भी तौरात लेकर आओ, फतलूहा तुम उसको पढ़कर सुनाओ अगर तुम सच्चे हो। फमन इफ्तरा तुमने अल्लाह पर झूठ बांधा है। तौरात नाजिल होने से पहले उन्होंने ऊँट के गोश्त को याकूब अलैहि सलाम ने खास तौर पर अपने नफ्स के लिए हराम कर दिया। उन्होंने समझे उन्होंने हमारे अब उनके औलाद जो थे 12 बेटे थे, ये हमारे अब्बा हराम कर रहे थे, अपने आप को नहीं खाते हम छोड़ रहे थे। तो हराम नहीं था अल्लाह की तरफ से। इनसे फरमा दीजिए कि जो है तौरात ला के सुनाओ अगर तुम सच्चे हो दावे में, तो इसमें कोई मजमून निकाल कर दिखाओ। तो इन्हें पहली चीज़ छोड़ने का जिक्र था ना, यहाँ पीछे पहली चीज़ कह रहा है उसकी उसी मुहासिबे से जिक्र आया, और पीछे बहस चली आ रही थी यहूद नसारा के बारे में, तो उस पर भी यहूद नसारा जो है हमेशा एतराज़ करने का, ये नबी ऐसा करता है ये नबी ऐसा करता है, तो वो एतराज़ भी उनका था। तो जो है दोनों के जवाब हो गए, तो अल्लाह पर झूठ बांधने की तोहमत लगाए तो जो है उससे बड़ा जालिम कौन होगा। आप कह दीजिए तुम जो है इब्राहिम अलैहि सलाम के तरीके पर चलो, और वो भी चलने वाले हमें इब्राहिम के तरीके पर चलने का दावत था उनको भी। कुल आप कह दीजिए सदक अल्लाह, अल्लाह ने बिल्कुल सच्ची बात इरशाद फरमाई, फतबी मिल्लत इब्राहिम तुम इब्राहिम के तरीके पर चलो, वमा कान मिन मुशरिकीन और वो शिरक करने वालों में से नहीं थे। तो यहूद और नसारा दोनों भी दावा करते हैं कि इब्राहिम सलाम के तरीके पर चलने वाले, ये देखो यहूद भी नसारा भी दोनों भी उन्हीं से अपना सिलसिला जोड़ते थे, और इन्हों तो उनकी औलाद थे अरब की मुश्किल, इन्हों भी जोड़ते तीनों भी जोड़ते हैं। अरे तुम किसके तरीके पर चल रहे हैं, तुम गलत तरीके पर चले हो। कुल आपके लिए अल्लाह ने बहुत सच्ची बात इरशाद फरमाई, तुम तीनों भी इब्राहिम अलैहि सलाम के पर चलो, जो यकसू होकर अल्लाह की बंदगी करने वाले थे, शिरक करने वाले नहीं थे, तुम सब शिरक में फंसे नहीं। मुश्किल तो वहाँ कहते हैं ना सब तीन सड़ बतरे बहुत बुजुर्ग हैं खाने का बाकी, दावा हम उनकी औलाद हैं, उनकी औलाद है तुम ये क्या कर रहे हैं, उनका तरीका छोड़ दिया तुम लोगों ने, उन्हें बुतों को तोड़ दिया था मालूम है, बुतों को तोड़ दिया था, इनको आग में डाला गया। तो अल्लाह ताला कहेंगे तुम इब्राहिम सलाम के तरीके पर चलो सब लोग दावा करने वाले लोग। अब इब्राहिम सलाम का जिक्र आया तो उसी मुनासिबत से जो घर उन्होंने तामीर किया था अल्लाह के लिए, इन अवल बैती वज़ील नासी, सबसे पहला घर जो मुकर्रवा लोगों के वास्ते यही है जो मक्का में है, बरकत वाला है, सारे जहाँ वालों के लिए हिदायत का ज़रिया है। तो पहला घर से मुराद क्या है, तो आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए तो उनको जो है इब्राहिम अलैहिस्सलाम बोले कि अल्लाह घर बनाओ, ये बात भी थी सबसे पहले ज़मीन पर जो घर बनाया गया वो मक्का, ये भी मतलब मुस्लिम ने बयान किया। आयत का के अल्फाज का खुलासा, सबसे पहला घर जो अल्लाह की जानिब मुकर हुआ वो मक्का में, इसका मतलब ये है कि सबसे पहला घर जो ज़मीन पर बनाया गया वो खाने काबा, इससे कोई घर ही नहीं था। आसमान से अल्लाह ने डाल दिया जबरी से लामा के बोले, इससे पहले कोई घर ही नहीं था, तो कोई बात का घर था ना इंसानों के रहने का घर था, सबसे पहले बनाया गया ये। आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, इनकी शान से कुछ बईद नहीं कि उन्हें ज़मीन पर आने से पहले अपना घर बनाने से पहले अल्लाह घर बना। तो यही बात अब्दुल्ला बिन उमर, मुजाहिद, कतादा, सुद्दी, ये सब सहाबा कराम के मुफस्सिरीन ने बोल रहे, सहाबा ताबईन इसी के कायल हैं कि काबा सबसे दुनिया में पहला घर है। बस मुस्लिम कहते हैं कि अपने घर बन चुके थे लेकिन अल्लाह की बात के लिए पहला घर जो बनाएगा ये, पहले ऐसे ये नहीं थे या दूसरे मंदिरा और ये वैसी चीज़ें नहीं थे, गैरुल्लाह के बुतखाने नहीं थे, गैरुल्लाह के लिए बुतखाने नहीं थे, सबसे पहला घर जो अल्लाह की बात के लिए ये मक्का में है।
बैहकी जो हदीस की किताब है उसमें इमाम बैहकी ने दलाइल नबूवत में लिखा है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदम हव्वा अलैहिस्सलाम की दुनिया में आने के बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला ने किसी हुक्म भेजा कि वो अल्लाह का घर बनाएं, तो उन्होंने अल्लाह घर बनाया, अल्लाह को तवाफ़ करें और फिर कहा कि आप अव्वलुन्नास हैं, सबसे पहले इंसान आप हैं और ये घर अव्वल बैतिन उज़िलन्नास, ये सबसे पहला घर है जो अल्लाह की बात के लिए मुकर किया गया। तो फिर कैसा हुआ, फिर जब नूह सलाम का तूफान नूह आया तो उस सब बीमार चली गई, इसके जो आउटलाइंस थे वो रह गए। तो फिर अल्लाह ताला इब्राहिम सलाम को हुक्म दे, वही बब्बाना इब्राहिम, इब्राहिम सलाम ने मकान की जगह बता दी, ये है देखो उसके बॉर्डर्स, ये उसकी जो ये ही है, उसकी पाए की चीज़ें बाकी थी उसका पाया, इस पर इमारत उठा। तो वो बानी नहीं, कुछ लोग जो है बानी काबा उनको बोलते हैं, बानी काबा नहीं, बानी काबा तो आदम अलैहि सलाम। तो वो जो है इमारत मुनदी होने की वजह से कहाँ बनाना उनको नहीं हो रहा था, तो फिर अपने बीवी बच्चे को लेकर वहाँ रखे थे, तो जिब्रील सलाम आके बताए अल्लाह के हुक्म से कि देखो यहाँ से तुमको घर बनाना ये है उसको, तो इब्राहिम सलाम ने घर बना दिया। फिर और गिर गई, कई बार गिरी, नूह अलैहि सलाम के निशानात मिट गए और इब्राहिम सलाम ने उन्हीं बुनियादों पर दोबारा तामीर किया। फिर उसके बाद और मुनदिम हो गया तो कबीले जुरहम ने तामीर किया, और तो कबीले अमालिका ने तामीर किया, और फिर वो और गिर गया तो जो है कुरैश ने तामीर किया। जब अल्लाह के रसूल अभी नबी नहीं थे, जवान थे, सब लोग लेटने लगे थे, सब भी लेट, तो उन्होंने बोले तुम ऐसा इतने अपने जो है वज़न होता है, तुम अपने तैबंद खोलो नंगे। तो अल्लाह के लोग तैबंद खोलते गिर दे उसे गाँव से, तो फिर तैबंद को बांध लिया अल्लाह के, वो लोग ऐसा कर रहे थे। फिर जो है उसको उसके बाद फिर झगड़ रहे थे कौन रखना उसका पत्थर, कौन हजरत इसमत कौन रखना चाहिए चल रहा था। तो अल्लाह के रसूल दाखिल हुए, अरे ये तो अमीन है, इनकी बात मानेंगे, हम लोग इनको फैसला करेंगे, नहीं नहीं झगड़ने की बात नहीं। तो आपकी चादर बिछाई, अल्लाह के रसूल ने सब पत्थर रखे, सब उठो, सब लोग खुशी में जितने कभी लड़ने वाले सब उठाओ लेकाओ, सब लेकर अपने हाथ से रख दिया। तो वो तामीर जो है उनकी, वो उनको मालूम था कि अल्लाह घर है, देखो सिर्फ हलाल रुपया लगाओ इसके अंदर, पैसे कम पड़े, वहाँ कम पड़ने के बाद थोड़ी जितनी जगह जो है चौकुर इमारत थी उतनी जगह खाली रह गई, तो थोड़ा सा जब असल खाने का आबा उसकी थोड़ी जगह बाहर रहेगी वही हत्ती में। तो पहले दो दरवाजे थे, एक जाने का आने का, तीनों को लेकर दरवाजा थी जाने आने का, कौन अंदर घुसने, तो दरवाज़ा ऊँचा बना दिया कुरैश ने। तो अल्लाह के लोग बोलते थे कि काश मैं होता था, मैं मुझे अगर तो मैं ऐसा कर देता था। फिर जब मक्का फतेह हुआ तो बोले अभी अभी नए नए इस्लाम कबूल किए, अरे आते ही पहले उसी हाथ लगा दे, उसे थोड़ा थोड़ी करे कर बोलेंगे, बोल को मैं नहीं किया, आते सब पहले ये काम शुरू करे। तो इससे आप मैं नहीं करता। तो हजरत आयशा की तेरी कौम जो है अभी भी वो मक्का के लोग वहाँ के जो है अभी भी नए हैं इस्लाम कबूल किए हैं, वरना मैं चाहता था कि इसको इब्राहिम सलाम जैसा बनाए थे उसे बना देना। तो उसके बाद सहाबा कराम के दौर के अंदर जो है एक बार जो है अमवी खिलाफत मीर माविया, उसके बाद उनके जो घर के लोग उनके लोग ख़ानदान के लोग बने, तो मक्का में अब्दुल्ला बिन जुबैर की हुकूमत कायम, जो हज़रत आयशा ज़मीन के भांजे थे, उन्होंने फ़ौरन जैसा अल्लाह के लिए बोले थे इब्राहिम सलाम के लिए बना दिया। वो हज्जाज बिन यूसुफ था ज़ालिम, उनकी शहादत हो गई, उनको शहीद कर दिए, अब्दुल्ला बिन जुबैर भी शहीद हो गए। तो और फिर इनके कब्ज़े में आ गया, इनके अमीर मारे के ख़ानदान के जो थे अमीरी ख़ानदान के लोगों के कब्ज़े में आ गया। अरे नहीं नहीं, वो उन्होंने उन्हें बनाया सब नहीं मानते, वो पहले वो सब वो जो सही बनाए थे इन्हों जैसा अल्लाह के उनकी ख्वाहिश वैसे बनाए थे उसे बनने नहीं दिया, नहीं जैसा पहले था वैसे सुनाओ, उसका हिस्सा टीम करके बाहर आ गया। अब उसके बाद फिर वो हो गया, होने के बाद जो है अब्बासी ख़ानदान की हुकूमत आ गई, सब आ गए और इन लोग ने क्या करना। तो इमाम मालिक बोले क्या उसे खेल बना के बैठेंगे तुम्हें, देख ला तू तोड़ा मैं तोड़ा, मैं बनाया तू बड़ा ना को, जैसा है ऐसे कोई हाथ मतलब होगा। तो अब जो है इसी हालत के अंदर भी सब चीज़ें फजीलत है, अंदर चार दीवार अंदर अंदर नमाज पढ़ने की ख्वाहिश रहती, लेकिन वो जो हिस्सा ऑटोमेटिक बाहर आ गया जो अंदर रहने का, तो सब अंदर के पढ़ सकते हैं, बड़े सर का तुम्हारे क्यों लगे रहते हती में नमाज़ पढ़ने के लिए, हतीम में जो है वो असल में चार दीवार के अंदर जाने का जगह था, वो बाहर रह गया।
तो एक सब लोगों के लिए जो एंटर नहीं हो सकते, एंटर होना मुश्किल भी है हर एक को, अब उसे ज़रा तार लगा दिया अंदर जाने, अंदर कौन जाना, उन्होंने हुकूमत के लोग हैं, कोई ख़ास लोग हैं वो तो जा सकते, अंदर हर एक को जा सकते हैं, लेकिन अंदर जाने की जगह तो बाहर रहेगी, अंदर की जगह बाहर रहेगी, चलो सब नमाज पढ़ो। قران پڑھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لکنن من الخاسرین۔ ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلاۃ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد